मेरी खिड़की के बाहर बारिश हो रही है और मुझे ऐसे में पाश याद आ रहे हैं। पाश मुझे बहुत पसंद है, उन्हें पढ़ना, मैं कभी भी कहीं से भी उनको पढ़ना शुरू कर सकती हूँ। तो अभी जैसे कि मैं ये किताब उलट पलट रही थी तो उसमें एक कविता मिली है, पढ़ ली। हर रोज ऐसे ही होता है, हर रोज पतझड़ की सघन धूप चूल्हों का धुआं छतों पर एक सही नक्शा बनाता है। मनुष्य के भीतर के देश का जिस पर से सचमुच कुछ भी कुर्बान किया जा सकता है। हर रोज सहज ही काम खनक उठते हैं और सारी धरती कान बन जाती है, उस कुंवारी की तरह आसमान जैसे नैन जो मूंद कर सुनती है, सहज सहज टपकता। पहले मासिक धर्म के दर्द सा हर रोज ऐसे ही होता है, गृहिणियों के सिरों पर बिना हिलती नाश्ते की टोकरी हवाओं में बनती चली जाती है। इतिहास जैसी टेढ़ी मेढ़ी लीक हर रोज ही बैलों के मसूरों में तैरता है, भूसे के मोटे डंठलों का सहमा स्वाद, भूसे के डंठलों का सहमा स्वाद किसी बीमारी से मरी पालतू मुर्गी की सब्जी गले में फंसती है। हर रोज ही कुत्तों की आंखों से मर जाती है आस, हर रोज एक ही समय उठता है किसान के कुत्ते के पेट में अंतिम तौर का फिक्र। हर रोज ऐसे ही होता है, हर रोज ही दबा देती हैं बेटियां गीले गोबर में, कच्ची कुंवारी जिंदगी की आग कुम्हार का चाक रोज ही मिट्टी से उभरता है। जिंदगी की चिनाब में बह गई सोहनी, ये सोहनी महिवाल की बात हो रही है जो पंजाब की बहुत बड़ी नायिका थी। जिंदगी की चिनाब में बह गई सोहनी के नक्श हर रोज ही जुओं को कोसते बूढ़े बीच में ही भूल जाते हैं सुखमनी साहिब की पौड़ी। सुखमनी साहब जो पंजाबियों का सिखों का एक धर्म ग्रंथ है। हर रोज ही रह रह कर लहू थूकती रही हजाम के टांगे मुड़वाते छड़ों की गंदी जबान, हर रोज ही ऐसा होता है, हर रोज ही मुझे सब कुछ भुने कबाब जैसा लगता है जो अभी मेजों पर परोसा जाएगा कुर्सी के खाने के लिए। एक आध और मैं पढ़ना चाहूंगी, ये बहुत अच्छी कविता है इनकी। हर बुलावे पर मरते रहना, जब मैं पैदा हुआ तो जीने की कसम खाकर पैदा हुआ, और हर बार जब मैं फिसल कर गिरा मेरी माँ लानत भेजती रही। जब मैं पैदा हुआ तो जीने की कसम खाकर पैदा हुआ, और हर बार जब मैं फिसल कर गिरा तो मेरी माँ लानते भेजती रही। कोई साहिबा, ये मिर्जा और साहिबा की बात हो रही है जो एक मशहूर किस्सा है, प्रेम कहानी। कोई साहिबा मेरे कायदे को गलत पढ़ती रही, कोई साहिबा मेरे कायदे को गलत पढ़ती रही, अक्षरों पर गिराकर स्याही तख्ती मिटाती रही। हर जश्न पर मेरी कामयाबी के हार उसे पहनाए गए, मेरी गली के मोड़ तक आकर वह लौट जाती थी, मेरी गली के मोड़ तक आकर वो लौट जाती थी। मेरी माँ का वचन है हर बुलावे पर मरते रहना, मेरी माँ का वचन है हर बुलावे पर मरते रहना। तेरे सख्मी जिस्म को, तेरे सख्मी जिस्म को बक्की बचाती रहेगी। बक्की यानी वो मिर्जा की जो घोड़ी थी उसकी बात की जा रही है कि मेरी माँ का वचन है हर बुलावे पर मरते रहना,
तेरी जख्मी जिस्म को बक्की बचाती रहेगी जब भी मेरे सिर पर कोई तलवार चमकी है। जब भी मेरे सिर पर कोई तलवार चमकी है मैं केवल मुस्कुराया हूं और मुझे नींद आ गई है। जब मेरी बक्की को मेरी लाश के टुकड़े उठाने की सूझ आएगी, जब मेरी बक्की को मेरी लाश के टुकड़े उठाने की सूझ आएगी तब मैं मिर्ज़ा नहीं रहूंगा। ये दोबारा उसी आशिक की बात कर रहे हैं जो साहिबा और मिर्ज़ा थे, उसकी बात कर रहे हैं कि जब मेरी बक्की को मेरी लाश के टुकड़े उठाने की सूझ आएगी तब मैं मिर्ज़ा नहीं रहूंगा। पास